अरे मुझे कोई तो जगह दे दो, खड़े होने के लिए मेरा पेट बहुत ज्यादा दर्द कर रहा है। प्लीज कोई रहमदिल इंसान नहीं है क्या जो मुझे जगह दे सके? अरे यहाँ हम खुद 3 घंटा से लाइन में लगे हुए हैं। तुम कौन सी हमारे रिश्तेदार लगती हो जो तुम्हें हम जगह दे आओ दे? तुम हमारे जगह पर खड़े हो जाओ। आपका बहुत बहुत शुक्रिया भैया, आपने मेरी मजबूरी को समझा। भगवान आपका भला करे, वरना कलयुग में आप जैसे लोग कहाँ मिलते हैं। अरे बाप रे, इस बेचारी को तो बहुत ज्यादा ठंड लग रहा है, इसे अपना जैकेट पहना देता। यह लो बहन, मेरे जैकेट को अपनी कमर में बांध लो ताकि तुम्हारा दर्द कम हो सके। दोस्तों, ये भैया बहुत ही भले आदमी हैं। इन बेचारे भैया के लिए एक लाइक सब्सक्राइब करके आपका एग्जाम कब है जरूर बता दीजिएगा।